चलो यार गाइस हाईवे पर गाइस यार आज हाईवे पर भी बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है यार। तो हेलो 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 गाइस, कैसे हो यार आप लोग। तो आज अभी यार हम लोग इस वीडियो पर जस्ट भगाने जाएंगे यार, बाइक का जस्ट रॉ साउंड सुनेंगे इस वीडियो पर। और यार मैं आज इतना ज़्यादा बकबक भी नहीं करूँगा। तो यार गाइस आप लोग वीडियो को एंजॉय करो। और यार अगर मज़ा आया आप लोग को देखते देखते तो फिर यार लाइक करना और यार प्यारा सा एक कमेंट करके जाना, और यार चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब करना यार गाइस। बाकी चलो यार मैं मिलता हूँ आप लोग से हाईवे पर। और गाइस आज सिर्फ इसका रॉ साउंड सुनेंगे और कुछ नहीं। चलो यार मज़ा आएगा यार आप लोग को भी। चलो यार गाइस हाईवे पर पहुँच चुके हैं, तो यार चालू करते हैं वीडियो। गाइस यार आज हाईवे पर भी बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है यार। हाईवे पे भी अगर ऐसे करके ट्रैफिक लगा रहेगा तो फिर यार क्या ही कहे। तो फिर सिटी पे तो आप पता ही तो फिर सिटी पे कितना और बुरा हालत होगा। तो मतलब क्या ही कहे भाई। हम आए थे इधर बाइक का रॉ साउंड सुनाने, पर इधर हाँ यार तो पता नहीं क्या हुआ मेरा सीट पर। इधर भी गैस ऐसे ही नहीं उड़ा सकते हैं। चलो यार मुझे पहले इधर रुकना पड़ेगा।
चलो यार इधर से अभी यू टर्न ले लेते हैं, फिर यार आगे भगाएंगे। चलो यार घूम चुके हैं। सीट लग जाए। तो यार गाइस चलो जितना भी क्लिप आया है, तो यार गाइस अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया तो फिर यार वीडियो पर एक लाइक करना, कमेंट करना यार, और यार चैनल को सब्सक्राइब करना। बाकी यार राइड सेफ, स्टे सेफ, बाकी एंजॉय गाइस एंजॉय। चलो यार मिलते हैं किसी और दिन एक नए वीडियो पर गाइस। चलो बाय बाय।